With the name of Almighty Allah, who is the most beneficent, most merciful, most gracious, and the source of all knowledge. My name is Engineer Zainul Abidin, and I welcome to all of you by saying the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So students, previously we were dealing with the electromagnetic spectrum, and we have seen there are total 7 different rays in the spectrum. The first one is the gamma rays, x-rays, ultraviolet, then we have visible light, infrared, microwave and radio waves. Now it's time, we have almost read out all these different properties of this spectrum. Now it's time to deduce how these rays can be generated, how these rays can be detected, and how these rays can be used, or where these rays can be used. For this purpose, we have the generation, detection, and particular properties of electromagnetic spectrum. Your book have deduced a very well-mannered or well-designed table that is showing you different properties of all these rays, electromagnetic rays. Clear? So first of all, we will start with the gamma rays, and we will discuss the generation of the gamma rays. So gamma rays jo hai beta, ye aapke paas energy levels jo change hoti hain nucleus ke andar. Yaad rakhiye beta, jitni bhi ye rays hoti hain, mostly ye sari ki sari jo hai wo aapke paas atomic level ke upar jo hai wo release hoti hain, mostly inme se mostly jo hai wo atomic level pe release hoti hain. Misal ke taur pe आपने जो है ये एटम का एक स्ट्रक्चर पढ़ा होगा केमिस्ट्री में, कि ये आपके पास सेंटर में न्यूक्लियस होता है और उसके इर्द गिर्द जो है वो इस तरह से सर्कल्स की शक्ल के अंदर ऑर्बिट्स होते हैं, ठीक है, और इन ऑर्बिट्स के अंदर फर्दर जो है 4 ऑर्बिटल्स होते हैं हर एक ऑर्बिट के अंदर, जिसे एस पी डी और एफ का नाम दिया जाता है. क्लियर हो गया? सो इनका नाम जो है वो लेट्स सपोज न्यूक्लियस के बाद ये के है, फिर एल शेल है, फिर एम शेल है, फिर इसी तरह के अंदर जो है वो एस ऑर्बिटल होता है, एम में जो है वो एल में जो है एस पी होता है, एम में जो है एस पी डी होता है, इससे आगे एस पी डी और एफ एग्जिस्ट करना शुरू कर देते हैं. सो ये जितनी की जितनी मोस्टली ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की रेज होती है ना, वो इस अटोमिक स्ट्रक्चर की वजह से निकलती हैं. अब हमें पता है एवरी थिंग इन दिस यूनिवर्स इज मेड अप ऑफ मैटर, एंड द होल मैटर इज मेड अप ऑफ एटम्स, एंड ऑल द एटम्स हैव द सिमिलर स्ट्रक्चर. देर इज ए न्यूक्लियस इन सेंटर, एंड देन वी हैव द डिफरेंट ऑर्बिट्स, एंड इन डिफरेंट ऑर्बिट्स वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्बिटल्स. When the electron disturbs in the orbital or in the orbit, then different types of energy or different type of behavior can be seen. For example, if the electron jumps from one orbit to another orbit, it might be absorb or release energy. Clear? And when this nucleus disturbs, this nucleus disintegrates. Due to the disintegration of this nucleus, energy is released or absorbed. Mostly, in most cases, energy is actually released. For example, in case of uranium, we will discuss later on in the nuclear chemistry, when the nucleus of uranium disturbs, it actually converts it into the 2 different compounds. कि जब भी आपके पास एक यूरेनियम जो होता है वो डिस्टर्ब होता है, उसका न्यूक्लियस डिस्टर्ब होने के बाद जो है वो 2 डिफरेंट, एक बेरियम के अंदर और एक क्रिप्टोन, ये 2 न्यूक्लियस के अंदर, 2 जो है वो एलिमेंट्स के अंदर टूट जाता है, और इसके साथ में बे इंतहा एनर्जी जो है वो आपके पास रिलीज़ हो रही होती है. आलमोस्ट वो 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट या मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इतनी एनर्जी जो है वो आपके पास रिलीज़ हो रही होती है. क्लियर हो गया? सो ये जितनी भी आपके पास रेज होती हैं, इनकी जनरेशन जो होती है अमूमन वो एटॉमिक लेवल पे होती है, ठीक है. सो गैमा रेज जो हैं ये भी आपके पास न्यूक्लियस में चेंजेस की वजह से होती हैं, ठीक है. जो एक्स रेज होती हैं वो आपके पास रैपिड डिसलरेशन ऑफ फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन, कि अगर आपके पास जो है पहले फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन थे उनको एकदम से स्टॉप किया जाता है, तो उसके नतीजे में आपके पास जो है वो एक्स रेज प्रोड्यूस होना शुरू हो जाती हैं. और ये अमूमन जो है वो टंगस्टन जो होता है उससे, नहीं टंगस्टन ये मेटल होती है जो कि आपके पास
पीरियोडिक टेबल में एग्जिस्ट करती है, और इसका जो सिंबल होता है टंगस्टन का वो कैपिटल W होता है, जो कि पीरियोडिक टेबल का एक एलिमेंट होता है। क्लियर हो गया। सो चेंज इन एनर्जी इन द इनर मोस्ट ऑर्बिटल्स, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये सारी की सारी जो रेज होती हैं वो या न्यूक्लियस या ऑर्बिट्स या ऑर्बिटल्स की वजह से जो है वो प्रोड्यूस हो रही होती हैं। सो यहाँ पे एक्स रेज की प्रोडक्शन भी जो है उसने ये लिखी है इनर मोस्ट ऑर्बिटल्स जो है उसकी डिस्टर्बेंस की वजह से होती है। अब जो है इनको आप डिटेक्ट किस तरह से कर सकते हैं, डिटेक्ट करने के लिए बेटा हम लोग डिफरेंट किस्म के जो है वो स्ट्रक्चर्स को इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि हमारे पास जो है वो सबसे पहले है फोटोग्राफिक प्लेट्स हैं, हमारे पास ऐसी प्लेट्स डिज़ाइंड होती हैं जिनके साथ जब वो इंटरेक्ट करती हैं तो वहाँ पे चमक पैदा होती है या मुख्तलिफ किस्म का रिएक्शन शो कर देती है। सो उन प्लेट्स को हम लोग फोटोग्राफिक प्लेट कहते हैं। आपके पास आयोनाइजेशन चैम्बर के अंदर इनको देखा जा सकता है, लाइक आपने जो है वो अगर डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन या डिस्कवरी ऑफ कैथोड रेज या किनाल रेज पढ़ा है तो उसके अंदर आपने इस चीज़ को देखा होगा कि जैसे ही वो आपके पास किसी भी गैस को जो है वो आयोनाइज कर देती हैं तो उस आयोनाइजेशन के नतीजे में क्या होता है कि आपके पास लाइट प्रोड्यूस होती है, एनर्जी प्रोड्यूस हो जाती है। तो ये आप इसको आयोनाइजेशन चैम्बर में भी देख सकते हैं, और उसके अलावा आप फास्फोरेसेंस जो है उनके ज़रिए भी जो है इनको देख सकते हैं, इनको डिटेक्ट कर सकते हैं किस तरीके से, क्या यहाँ पे आया कि यहाँ पे आपके पास जो है वो एक्स रेज एग्जिस्ट भी कर रही हैं या गैमा रेज एग्जिस्ट भी कर रही हैं कि नहीं कर रही। क्लियर हो गया। सो अगर आपने किसी भी इन्वायरमेंट के अंदर जो है जज करना है कि आपके पास जो है वो गैमा रेज या एक्स रेज एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही, तो आपने सिंपली क्या करना है, इन तीनों चैम्बर्स में से कोई एक वहाँ पे उस एटमॉस्फेयर में अप्लाई कर देना है और उनका रिएक्शन जो है वो शो करेगा क्या है कि वहाँ पर ये चीज़ें एग्जिस्ट भी कर रही हैं या नहीं कर रही। नेक्स्ट जो है बेटा आपके पास इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ आ जाती हैं। प्रॉपर्टीज़ में सबसे पहले है पेनिट्रेट का मतलब क्या है कि किसी चीज़ के अंदर धंस जाना, किसी चीज़ के अंदर चले जाना या किसी चीज़ के अंदर आर पार जो है वो आपके पास गुजर जाना। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह से दे सकता हूँ कि ये एक्सरेज वही एक्सरे हैं जो कि आपकी बॉडी स्कैन के अंदर उसका एक्सरे फाइंड करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। जब भी आप एक्सरे मशीन एक्सरे बेड के ऊपर लेटते हैं तो वो एक लाइट सी जलता है, एक फ्लैश सा ऑन होता है, उसके बाद आप देखते हैं आपको एक एक्सरे नज़र आता है जिसमें आपकी सारी की सारी बोन्स तो नज़र आ रही होती हैं लेकिन फ्लैश आपको नज़र नहीं आ रहा होता, आपका गोश्त जो है वो नज़र नहीं आ रहा होता। वजह क्या होती है कि एक्सरे जो है वो आपके गोश्त में आपके फ्लैश में से जो है वो पास थ्रू कर जाती हैं, पेनिट्रेट कर जाती हैं लेकिन आपकी बोन्स के अंदर से जो है वो पेनिट्रेट नहीं कर पाती। तो जिनके साथ वो पेनिट्रेट कर जाती हैं उसका इमेज आपके पास नहीं आता, जिससे वो पेनिट्रेट नहीं करती उसका इमेज जो है वो आपके पास आना शुरू हो जाता है। उसके बाद ये एक्सरेज जो हैं वो गैस को आयोनाइज कर सकती हैं, ये फ्लोरेसेंस पैदा करती हैं। फ्लोरेसेंस बेसिकली हमारे पास जो है वो चमक को हम लोग कहते हैं, शाइनी सरफेस जो है इसको हम लोग कहते हैं। ये अमूमन जो है वो CRO के अंदर जो है वो हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, कैथोड रेज ऑसिलोस्कोप इसे हम लोग कहते हैं। क्लियर। उसके अलावा ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है उसके नतीजे में जो है ये प्रोड्यूस करती है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ये होता है कि आपके पास कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जो एनर्जी के साथ जैसे ही इंटरेक्ट करते हैं तो उनके अंदर से ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉन्स जो है वो प्रोड्यूस होना शुरू हो जाते हैं। क्लियर। और इसके अलावा ये क्रिस्टल लेटर्स जो है उससे रिफ्लेक्ट भी होते हैं, उससे डाइफ्रैक्ट भी होते हैं, और ये इनकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। और लास्ट में जो है ये एक्स गैमा रेज जो है ख़ास तौर पे ये कैंसर के ट्रीटमेंट के अंदर जो है वो इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने अपनी कॉमन टर्म के अंदर जो है ये वर्ड्स सुने होंगे, हमारे इलाके में अक्सर बोले जाती हैं कि फ़लाने इंसान को कैंसर था तो उसको शुआएँ लगी हैं। वो शुआएँ बेसिकली क्या होती हैं, वो रेज बेसिकली गैमा रेज होती हैं जो कि कैंसरस सेल्स को जो है वो डैमेज करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। सो आज के लिए सिर्फ और सिर्फ जो है वो इन दो गैमा रेज और एक्स रेज, इनकी जनरेशन, इनकी डिटेक्शन और इनकी पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज़, यही आपका काम है। फर्दर अगर इसमें किसी भी किस्म की कन्फ्यूजन होती है तो उससे लाजमी डिस्कस कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह।